और मेरे यारों कैसे हो यारों, मैं हूं आपका यार देवेश। यारों स्वागत है आपका अपने चैनल अनबॉक्स पाई पे। तो यार आज हम रिव्यू करने वाले हैं बोट स्टोन 1000 ब्लूटूथ स्पीकर की। तो यार ये ब्लूटूथ स्पीकर आपको 14 वाट की पावर के साथ देखने को मिलता है। तो यार आप ब्लूटूथ स्पीकर को देख रहे हैं, इसके जो यारों साइज़ है वो आमतौर पे जो भी 14 वाट के स्पीकर अवेलेबल होते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो बोट ने हमें कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट किया है कि काफ़ी तगड़ा सा ब्लूटूथ स्पीकर देखने में हमें लगता है। बट यार अगर आप 14 वाट के स्पीकर से कंपेयर करेंगे तो उस वे में काफ़ी ज़्यादा बड़ा देखने में लगता है। तो यार साइड की तरफ आपको इसमें कुछ बटन्स देखने को मिल जाते हैं जिससे आप अपने म्यूज़िक को प्ले, पॉज, प्रीवियस और नेक्स्ट कर सकते हैं। और एक यहाँ पे मोड का बटन देखने को मिल जाता है जो कि आप अपने चाहे तो ब्लूटूथ मोड या ऑक्स मोड को चूज़ कर सकते हैं। तो यार इसकी जो ग्रिपिंग है, जो ऊपर पकड़ने वाली रबड़ है, वो काफ़ी ज़्यादा, इसकी भी क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। आप देख रहे हैं ना यार, इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ही ज़्यादा तगड़ी है। आप देखो, आप साउंड आपको आ रही होगी ना, काफ़ी यार मतलब क्वालिटी से कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया है बोट ने। सामने की तरफ आपको एक एल्युमिनियम की जाली देखने को मिल जाती है। तो यार इन्होंने इस तरीके से ब्लूटूथ स्पीकर रिप्रेजेंट किया है। जो आप नॉर्मल स्पीकर देखते हैं, जो डीजे वाले अपने स्पीकर होते हैं, तो उसमें जो जाली लगी होती है वही यहाँ पे देखने को हमें मिल जाती है। इसमें नीचे की तरफ हमें रबड़ की ग्रिप देखने को मिल जाती है जो कि हमारे ब्लूटूथ स्पीकर को नॉन स्लिपरी बनाती है। तो यार साइड की तरफ हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। तो यार आप कमेंट करके बताइए कि आपको इसकी क्वालिटी कैसी लग रही है। यार मेरे को तो काफ़ी तगड़ी लगी यार, आप भी अपने रिव्यू दीजिएगा कि आपको इसकी क्वालिटी कैसी लग रही है। और यार अभी हम इसका साउंड टेस्ट भी करेंगे, तो बने रहिए वीडियो के साथ। तो ओवरऑल लुकिंग वाइज की बात करूँ यार, काफ़ी ज़्यादा अच्छा ब्लूटूथ स्पीकर देखने में लग रहा है। तो यार इस ब्लूटूथ स्पीकर का जो चार्जिंग टाइम है वो 4 घंटे इसको फुल चार्ज होने में लग जाते हैं। और जिसका बैकअप है, जो कंपनी बोलती है, वो 8 हावर्स का बताती है। बट यार जो मैंने इसको यूज़ किया तो वो 7 हावर्स से ज़्यादा इसका बैटरी बैकअप हमें नहीं मिलता है। और यार जो इसमें आपको वायरलेस रेंज मिल जाती है वो 10 मीटर की मिल जाती है। और जो ब्लूटूथ वर्जन आपको देखने को मिलता है वो 2.1 ब्लूटूथ वर्जन देखने को मिलता है। और यार इस ब्लूटूथ स्पीकर में आपको इनबिल्ट माइक भी मिल जाता है जिससे आप अपनी कॉल को आंसर कर सकते हैं अगर आप इससे कनेक्ट हैं तो। यार हमें इसमें IPX5 का वाटर रेजिस्टेंट देखने को मिलता है जो कि आपको डस्ट प्रूफ और वाटर प्रूफ प्रोवाइड कराता है। तो यार आप इसको बारिश में भी यूज़ कर सकते हैं। यार अब करते हैं इसकी साउंड टेस्ट। पर साउंड टेस्ट करने से पहले हम सबसे पहले कर लेते हैं कनेक्ट अपने स्मार्टफोन को। तो कनेक्ट करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है, मैं आपको बताता हूँ। आप इसकी पावर बटन को थोड़ी देर के लिए प्रेस कीजिएगा तो आपको इसमें हल्की सी वॉइस सुनाई देगी जब ये पावर ऑन होता है। तो ये कुछ बड़ा प्यारा सा बोलता है, आप सुन सकते हैं। तो चलिए यार करते हैं आप इसको कनेक्ट। तो कनेक्ट करने के लिए आप नॉर्मली अपने स्मार्टफोन में ब्लूटूथ को ओपन कीजिएगा और इसमें आप सर्च कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बोट स्टोन 1000 नाम से डिवाइस सर्च हो जाती है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे इसको आप पेयर कर दीजिएगा। तो दैट्स ऑल, आपको ब्लूटूथ स्पीकर कनेक्ट हो गया। तो काफ़ी ईजी है इसको कनेक्ट करना। और यार आप यहीं से इसका बैटरी परसेंटेज देख सकते हैं। तो अभी देखिए आप, अभी इसका जो बैटरी परसेंटेज है वो 60% बैटरी इसकी चार्ज है। तो आप यहाँ से इसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए यार अब हम कुछ करते हैं इसमें पहले अच्छा सा। तो आप सुन के बताइएगा और कमेंट करिएगा कि आपको इसकी साउंड कैसी लग रही है। और अगर यार आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से आकर इसको परचेस कर सकते हैं। तो माइक हमने कनेक्ट कर लिया है, आपको जिससे इसकी वॉइस का अंदाज़ा सही हो जाए।
मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय बाय।